ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये देश की आर्थिक राजधानी मुंबई की तस्वीर है, जहां पर हमें एक दर्शक ने तस्वीर भेजी है। देखिए कि ट्रेन किस तरीके से यहाँ पटरी पर गुजर रही है और ज़बरदस्त पानी भरा हुआ है। ये रेलवे ट्रैक का नज़ारा है और ये देखिए कि ट्रेन किस तरीके से चल रही है। ये देश की आर्थिक राजधानी मुंबई की तस्वीर है, जहाँ पर हमारे एक दर्शक ने ये हमको भेजी है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीर अपने दर्शकों को हम दिखा रहे हैं फ्यूचर इंडिया न्यूज़ नेटवर्क पर। ज़बरदस्त पानी है और पानी की वजह से लोगों में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ इस वक्त दिख रही है। ये रेलवे स्टेशन के आसपास का नज़ारा है, जहां पर ज़बरदस्त बारिश हो रही है और बारिश की वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। ये देखिए, आप अंदाज़ा लगाइए कि रेलवे ट्रैक कहां पर है या पानी की इस तरीके से ये ट्रेन इस वक्त चल रही है। ज़बरदस्त तस्वीर विजुअल्स इस वक्त हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। ये देश की आर्थिक राजधानी मुंबई की तस्वीर है, जहां पर हमें एक दर्शक ने भेजा हुआ है और ये तस्वीर आप देखिए कि रेलवे ट्रैक का पता नहीं है कहां पर और ट्रेन ये इस वक्त चल रही है।